बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम अस्सलाम वालेकुम। नंबर्स और इक्विपमेंट आइडियल थे, वो पुष्ट पर खड़े थे जिनकी तारीखी पुष्ट पर वार करने की है। इराक और अफगानिस्तान जंग का आजमाया हुआ नाकाबिले शिकस्त राफेल फदाइया का हिस्सा बन चुका था। एक ही वक्त में 80 टारगेट को लॉक करने, इन्हें इंगेज करने वाला और 83% कुल रेशो की एहलियत रखने वाला S-400 जमीन पर डिप्लॉय होने के बाद एक भूखे भेड़िए की तरह शिकार की तलाश में था। नंबर्स हर एतबार से पूरे थे, इत्तेहादी साथ थे और बिहार के इलेक्शन को एक बड़े एडवेंचर की जरूरत थी। हस्बे रिवायत फॉल फ्लैग का प्लान बना, तैयारी मुकम्मल हुई और फिर 27 अप्रैल 2025 को मकबूजा कश्मीर के सयाहती मुकाम पहलगाम में गोलियां चली। लाशें गिनी भी ना गई थीं कि पाकिस्तान को इस वाक़े का जिम्मेदार करार दे दिया गया। दिल्ली के स्टूडियोज में तिबले जंग बज गया। एंकर्स ने वर्दियां पहन ली, रिटायर्ड जनरल नक्शों पर तीर चलाने लगे और प्राइम टाइम का नारा एक ही था, घुस कर मारेंगे। मोदी सरकार को इलेक्शन चाहिए था, मीडिया को टीआरपी और अवाम को जंग, इसलिए तहकीक की जरूरत ही नहीं पड़ी। 6 मई की रात दिल्ली ने ऐलान किया, ऑपरेशन सिंदूर शुरू। दावा था कि 9 ठिकाने तबाह कर दिए, 100 से ज्यादा दहशतगर्द मार दिए, कैमरे चले, तराने बजे और कौम को यकीन दिलाया कि 56 इंच का सीना आपकी रक्षा के लिए मौजूद है। दिल्ली की सारी कैलकुलेशन आइडियल, बेहतरीन और सटीक थी। बस एक छोटी सी गलती ने बाजी पलट कर रख दी। दिल्ली भूल गया कि यह 2019 नहीं 2025 था और सरहद के इस पार खतरे का लेवल 2019 के मुकाबले में बहुत ज्यादा बढ़ चुका था। 6 और 7 मई की दरमियानी रात भारत ने ऑपरेशन सिंदूर का ऐलान किया और मिसाइलों से पाकिस्तान के 6 शहरों में मौजूद मसाजिद और मदरसों को दहशतगर्द कैंप करार देकर निशाना बनाया। 1971 की जंग के बाद यह पहला मौका था जब भारत ने पाकिस्तानी शहरियों पर बराह रास्त हमला किया। भारत अपनी दानिश में एक न्यू नॉर्मल स्टैब्लिश कर चुका था। भारत को यह अंदाजा जरूर था कि इसने क्या किया है, मगर इसे यह अंदाजा नहीं था कि इसके साथ क्या होने वाला है। भारत वार कर चुका था। भारत को अंदाजा था कि अब पाकिस्तानी शाहीन भारतीय कर्ज लौटाने लाइन ऑफ कंट्रोल के इस पार आएंगे। भारत मुकम्मल तैयारी में था। भारतीय राफेल फजा में मौलिक पाक फजाइया के शाहीनों के मुंतजिर थे। इनके दिमाग में एक ही कैलकुलेशन थी, S-400 हमें कवर देगा, राफेल का स्पेक्ट्रा हमें बचाएगा और पाकिस्तानी J-10C हमारे सामने आएगा ही नहीं। मगर हुआ कुछ और। पाकिस्तान के सैप 2000 एरियाई ने 250 किलोमीटर दूर से ही राफेल को देख लिया। डेटा लिंक ने खामोशी से J-10C और HQ-9 को इशारा दिया। J-10C ने PL-15 मिसाइल से राफेल को लॉक किया। PL-15 फायर हुआ। राफेल और J-10C के दरमियान फासला लगभग 180 किलोमीटर था। मिसाइल तेजी से अपने टारगेट की जानिब बढ़ा। S-400 खामोश तमाशाई बना रहा। राफेल का स्पेक्ट्रा जाम हुआ और जब राफेल के पायलट को अपनी तरफ बढ़ते PL-15 का पता चला, तब तक बहुत देर हो चुकी थी और यूं नाकाबिले शिकस्त कहलाए जाने वाला राफेल भटिंडा के खेतों में जलता हुआ गिरा। 1 नहीं 2 नहीं, पूरे 6। 7 मई से 10 मई तक दुनिया ने देखा 6 भारतीय जंगी जहाज, जिनमें 3 राफेल, 1 MiG-29 और 1 SU-30 और 1 सर्वेलेंस ड्रोन शामिल था। पाकिस्तानी फजाओं से दूर ही जमीन बोस हो गए। वो S-400 जिसे भारत गेम चेंजर कह रहा था, पाकिस्तानी CM-400 AKG हाइपरसोनिक मिसाइल ने आदमपुर में इसके रेडार साइट को उड़ा दिया और वो कुछ ना कर सका। जंग के तीसरे दिन जब पाकिस्तान ने जवाब देना शुरू किया तो दिल्ली को समझ आई कि ये वो पाकिस्तान नहीं जो हमारा रवायती हरीफ था, ये तो पाकिस्तान है ही नहीं जो 2019 में सर्जिकल स्ट्राइक के वक्त था। ये तो एक मुख्तलिफ पाकिस्तान था, एक ऐसा पाकिस्तान जिसके हथियार भी मुख्तलिफ थे और जिसकी अस्करी कमांड भी मुख्तलिफ थी। एक ऐसी अस्करी कमांड जो दुश्मन से पहले न्यू नॉर्मल स्टैब्लिश करने पर यकीन रखती थी। 10 मई पाकिस्तान ने ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस लॉन्च किया। 26 भारतीय फौजी तनसीबात, जिनमें पठानकोट, सिरसा और आदमपुर के एयरबेस शामिल थे, पाकिस्तानी फतह 1 और फतह 2 मिसाइलों का निशाना बने, या यूं कहें कि हमने बमबोड़ के रख दिया। साइबर अटैक ने 70% भारतीय पावर ग्रिड बंद कर दिया। दिल्ली, मुंबई, मंगलोर अंधेरे में डूब गए। बीजेपी की वेबसाइट पर पाकिस्तान जिंदाबाद चलने लगा। 2 घंटे बाद ही वही भारत जो घुस कर मारने आया था, इसे एहसास हो गया कि वो घुस भी ना सके और पिट भी गए। भारत ने सूरत हाल के संगीनी के पेश नजर अपने आप को मजीद नुकसान बचाने का फैसला किया और यूं भारत अमेरिका के कदमों में जा गिरा।
ट्रंप को फोन, सऊदी अरब को फोन, G7 को फोन, सीज फायर करवा दो, सीज फायर करवा दो। शाम 5 बजे डोनाल्ड ट्रंप ने ट्वीट किया, सीज फायर हो गया। दिल्ली ने सर झुकाकर हाँ कर दी। वही दिल्ली जो न्यू नॉर्मल स्टैब्लिश करने चला था, लेकिन पाकिस्तानी शाहीनों के जवाब ने इसे एब नॉर्मल कर दिया। अल्हम्दुलिल्लाह राफेल का गरूर मिट्टी में मिला, S-400 का भरम खुल गया, नाकाबिले शिकस्त का लेबल उतर गया और दुनिया ने देख लिया कि नंबर्स और इक्विपमेंट आइडल हो तो भी जंग जज्बे, हिकमत और इत्तेहाद से जीती जाती है। क्योंकि काफिर हो तो शमशीर पे करता है भरोसा, मोमिन हो तो बेतेग भी लड़ता है सिपाही। आज पाकिस्तानी होने का एहसास होता है, आज अपने वतन की इज्जत हमें महसूस होती है। पाकिस्तान पाइंदाबाद।